पहन के है, हीरो आता है सो एक से 150 रुपए का चप्पल पकड़कर प्लेटफॉर्म पर सोता है इसे। तो ऊपर वाली सीट पे बैठेगा ना तो जूता उतार के पंखा पे रख के अब फीता से उसको 4 बार बांधेगा और जब जब नींद खुलेगा सबसे पहले जूते पे देखेगा है कि नहीं। तरबूजा आदमी यहाँ खाता है ना तो खखोर के निकाल के खा। हम लोग के यहाँ अगर साबुन घिस जाता है ना तो उसको 2 बार मोड़ के और मोट करके सटाते हैं, लगाते में कबो कबो गायब हो जाता है, कहाँ गया है वो, यहाँ सटा निकाल। वैसे लोगों से अगर कोई उम्मीद करे कि कश्मीर छोड़ देंगे, इम्पॉसिबल। तब जी कौन सा टोपी पहना है तुम? देखा ये कौन टोपी पहन के है? सब हीरो आता है सो एक से ICSE बोर्ड का है ये। कि हिंदुस्तान का लोग ट्रेन में जब जाता है ना तो 150 रुपए का चप्पल पकड़कर प्लेटफॉर्म पर सोता है इसे। वो कश्मीर छोड़ देगा। अरे यार थोड़ा लॉजिक सोचो ना, 150 रुपया का चप्पल वो नहीं छोड़ता है ट्रेन में, कश्मीर छोड़ देगा यार, हद है। एक लड़का अगर गया ट्रेन में ना तो ऊपर वाली सीट पे बैठेगा ना तो जूता उतार के पंखा पे रख के अब फीता से उसको 4 बार बांधेगा। सुनो, जब जब नींद खुलेगा सबसे पहले जूते पे देखेगा है कि नहीं। कितना का जूता? 600 700 का जूता। जो आदमी 150 का चप्पल नहीं छोड़ता है, तरबूजा आदमी यहाँ खाता है ना तो खखोर के निकाल के खा। तनिको सा लाल वाला हिस्सा नहीं जाना चाहिए उसमें। और हम लोगों से अगर कोई ये उम्मीद करे कि कश्मीर छोड़ देंगे, यार पागल है तब वो। हम लोग की नीति देखते, हम लोग के यहाँ अगर साबुन घिस जाता है ना तो उसको 2 बार मोड़ के और मोट करके सटाते हैं, लगाते में कबो कबो गायब हो जाता है, कहाँ गया है वो, यहाँ सटा निकाल। उसके बाद अगर खत्म हो जाता है तो उसको दीवार पे साट के हाथ मांजता है। वैसे लोगों से अगर कोई उम्मीद करे कि कश्मीर छोड़ देंगे, इम्पॉसिबल। पॉसिबल है नहीं। अरे बेवकूफ, ये कौन है? मंजू कुमारी सर, उल्लू मिल गया। कुल्लू है भाई उल्लू मिल गया उसको, उल्लू मिलेगा तुमको। चलो कुल्लू मिला उसको, उल्लू हो रहा है। कुल्लू मनाली किस लिए जगह है? घूमने वाला फेमस जगह है। आप लोग का जब शादी ब्याह हो जाए तो कुल्लू मनाली जाइएगा घूमने पे। वो बेरोजगारों के घूमने की जगह नहीं है, आप लोग स्टेशन पे घूमिए। कालका शिमला रेल मार्ग यूनेस्को में शामिल है। किसमें शामिल है? यूनेस्को। ये रेल मार्ग जो है बेसिकली किसी को ढोने के लिए नहीं बनाया गया है, टूरिस्ट के लिए बनाया गया। कालका शिमला रेल मार्ग जंगल, झरना, पहाड़ों के बीच से गुजरती है। आपको ऐसा लगेगा जैसे एकदम मतलब प्रकृति में आपको जंगल में छोड़ दिया गया। देखिए वो इसी जंगल का कौन आया उधर, कौन बोल रहा था वाह वाह, सब एक से एक आता है ना। भैंस छोड़ के सीधे क्लास में चला था, उसको घर वाला बताया है, वीडियो देखा होगा घर वाला। खान सर ऐसे पढ़ाते हैं, और खान सर को देखा कि खान सर तो बहुत अच्छा समझा देते हैं, तो वो देखा कि हमारा ये तो एकदम भैंसे है, इसको खाने से ठीक कर सकते हैं। भेज दिया क्लास में। जब भी कोई बड़ी नदी आती है ना तो उसकी 2-4 गो रिश्तेदार नदी रहती है सब, जिन रिश्तेदार को हम लोग सहायक नदी कहते हैं। आप आदमी अगर कहीं रहेगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि उसका रिश्तेदार ना हो। समझ में आ रहा है कि नहीं? जैकमा तो चाइनीज लग रहा है। तो लोग कौन सी देखती है उसको?